रात को निशांत के कमरे की दीवार से धीरे धीरे खरखर की आवाज आने लगी। उसने सोचा, शायद चूहे होंगे। अचानक दीवार के पीछे से किसी ने फुसफुसाया, मुझे बाहर निकाल, बहुत अंधेरा है। निशांत डर गया, हथौड़ा उठाकर दीवार तोड़ने लगा। अंदर से उंगलियां बाहर निकल आईं, सड़ी हुई, नीली। वह पीछे हटने ही वाला था कि आवाज फिर आई, रुक, तू गलत दीवार तोड़ रहा है। निशांत ने दूसरी तरफ देखा, उसकी ही परछाई मुस्कुरा रही थी और उसी दीवार के अंदर से किसी ने धीरे से उसका नाम लिया।